अगरचे फरिश्ते आसमानों के तिलिस्म से परे हैं, उसकी निगाह इसी मुट्ठी भर खाक के नज़ारे में लगी हुई है। ये ख्याल ना करो कि इश्क का महज एक ही अंदाज होता है कि गुलो लाला की क़बा तो बग़ैर जुनू के भी चाक होती है। खलवत दोस्त में शौक़ की बात सिर्फ इस नाले के तौर पे बयान हो सकती है जो कि नफसानी आलाइशों से पाक हो। तुम तो सितारे की आग से पुतली भी निकाल सकते हो कि तुम्हारे हाथ में अक्ल है जो शाही की तरह तंदो चालाक है। तुम अपना चेहरा खोल कर सामने लाओ कि वो ज़ात जिसने कहा था तुम नहीं देख सकोगे, अब इस कफ़े खाक के जलवे की मुंतज़िर है। इस चमन में नगमा किसने गाया और ये नवा कहाँ से आई है कि जिससे गुंजा शर्मिंदगी से सर झुकाए हुए है और फूल शर्म से पानी पानी हो गया है। वो अरब कहाँ है जो महफिल शबाना फिर से बपा कर सके? अजम कहाँ है कि इश्क की नदी को फिर से जिंदा कर? दरवेशों के खरके के अंदर इनके जाम शराब से खाली हैं। आह, कोई नहीं जानता कि वो जवां और तेज शराब कहाँ है। इस चमन में तो हर कोई अपना नशीमन बनाता है। ऐसा शख्स कहाँ है कि जो आशियाना बनाकर फिर इसे फूंक डाले? हजारों काफले बेगानों की तरह देख कर गुजर गए। ऐसा कोई कहाँ है जो मेहरमाना नजर डाले? मौज की तरह उठो और समंदर से मुसलसल दस्तो गरेबां रहो। ऐ बेखबर तुम किनारे तलाश में हो, भला किनारा कहाँ है? आओ देखो कि तुम्हारे अंगूरों की रगों में ताज़ा खून दौड़ गया है। अब ना कहना कि वो बादाए मुगाना कहाँ है। एक ही जिस्म में ज़मानों को तय कर डालो। तुम दूर और नज़दीक के ज़मानों से गुजर चुके, अब वक्त कहाँ है? सबा की मानिंद उठो और नए अंदाज से जीना सीखो। गुलो लाला के दामन को नए अंदाज से खींचना और मुतवज्जा करना सीखो। गुंचे के नन्हे से दिल में उतर जाने के नए अंदाज सीखो। तुमने दरवेशी खरका पहन लिया मगर बगैर जज्बे के तड़पते रहे हो और ऐसा तड़पना तुम्हें कहीं ना पहुंचा सका। शौक के चमन में नए अंदाज से तड़पना सीखो। ऐ काफिर, अपने दिले आवारा को एक बार फिर इसी ज़ाते हकीकी में लगाओ और सब गैरों से लाताल्लुक होकर खुद अपने आप को देखो। देखना और ना देखना अब नए अंदाज से सीखो। सांस क्या है, पयाम है, तुम सुनो या ना सुनो। तुम्हारी खाक के अंदर एक जलवा आम है मगर तुमने ना देखा। देखना भी और सुनना भी दोबारा सीखो। हम उक़ाब सी आँख और शहबाज सा दिल नहीं रखते, पालतू परिंदे की तरह लज्जत परवाज नहीं रखते। ऐ पालतू परिंदे, उठो और फिर से उड़ना सीखो। जमशेद और दारा का तख्त यूं सरेरा अता नहीं हुआ करता। ये तो कोहे गिरा है, महज तिनके के अवस अता नहीं हुआ करता। इसे अपने खून दिल से फिर हासिल करना सीखो। तुमने बहुत नाला और फरियाद की और तुम्हारी तकदीर भी वही है जो कि थी। वही हल्का जंजीर अब भी है जो पहले भी था। नाउम्मीद ना हो, फिर से नाला और फरियाद। तुम जल बुझे दागे जिगर से एक शरर ले लो। एक ज़रा खुद को इस तराब में डालो और पूरा नेस्तान ले लो। शोले की तरह खाशाक को अपनी लपेट में ले लेना। फिर से सोई हुई कली देखती हुई नरगिस की तरह उठो। हमारा घर गमों की यलगार में ढह गया है। उठो बाग के परिंदों की फरियाद से, सुबह की अज़ां से उठो, आतिश बयानों के हंगामों की गर्मी से उठो। गहरी नींद गहरी नींद गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। देखो कि सूरज ने सुबह की पेशानी को जीनत बख्श दी। सुबह के कान में खूने जिगर का आवेजा सजा दिया। सहराओं और पहाड़ों से काफलों ने रखते सफ़र बांधे।
ऐ दुनिया को देखने वाली आँख, दुनिया का नज़ारा करने के लिए उठो। गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। तमाम मशरिक रास्ते की धूल जैसा हुआ है, एक खामोश फरियाद और बेअसर आ है। इस मिट्टी का हर जर्रा एक भटकी हुई निगाह है। हिंदुस्तान और समरकंद और इराक और हमदान से उठो। गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। तुम्हारा दरिया भी कोई दरिया है जो सहरा की तरह पुरसुकून है। तुम्हारा दरिया भी कोई दरिया है जो ना बढ़ता है ना उतरता है, जो तूफान और ख़तरे से खाली है। ये कैसा दरिया है? इसके चाह के सीने से उमड़ती हुई मौज की तरह उठो। गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। ये नुक्ता छुपे हुए राजों को खोलने वाला है। मुल्क मिट्टी का जिस्म है और दीन रवे रवां है। जिस्म और रूह के ताल्लुक ही से जिस्म जिंदा है और रूह जिंदा है। खरके और जानमाज, तलवार और नेज़े के साथ उठो। गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। नामूस अज़ल के तुम अमी हो, तुम अमी हो। दुनिया की हुकूमत का बायां बाजू तुम हो, दायां बाजू तुम हो। ऐ बंदाए खाकी तुम ज़मानी हो, तुम ज़मीनी हो। यकीन की शराब पियो और गुमान के बुतकदे से उठो। गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। फरियाद है अफरंग से और उसकी दिल आवेजी से। फरियाद है अफरंग के शीरीनी और परवेजी से। दुनिया तमाम वीराना है अफरंग की चंगेजी से। हरम के मामार एक बार फिर दुनिया की तामीर के लिए गहरी नींद, गहरी नींद, गहरी नींद से उठो, गहरी नींद से उठो। हमारी दुनिया बर्बाद होकर खाक हो चुकी है। मैं नहीं जानता कि गुजरे हुए दिन कभी दोबारा आएंगे। वो रात जिसमें गोरे गरीबा में ठिकाना ना हो, इसमें चांद सितारे नहीं होते, तो उसकी सहर कैसे हो। वो दिल के जो एक मुस्तकिल इस्तराब का आरज़ूमंद है, कौन जाने कि वो बर्क़ हो जाए या शोला। मत डरो कि निगाहे शौक़, बुलंद तख़य्युल और अपनी खुदी का एहसास कभी खाके राह नहीं होंगे। दुनिया में इस तरह ज़िंदगी गुजारो कि अगर हमारी मौत मर्ग दवाम बन जाए तो खुदा खुद अपने किए पर शर्मिंदा हो। हमें अपने गुजरे हुए कल और आने वाले दिनों पर एक बार फिर से नज़र डालनी चाहिए। खबरदार हो जाओ और उठो कि एक बार फिर गौर व फिक्र की ज़रूरत है। इस ज़माने के ऊँट पर अपना महमिल बांधता है। आशिकी क्या है? शाम व सहर पर सवारी करना। अगर तुम आशिक हो तो तुम्हें भी यही करना चाहिए। हमारे बुजुर्ग ने हमें बताया कि दुनिया एक ही रविश पर कायम नहीं रहती। इसकी खुशी और नाखुशी पर तवज्जो नहीं करनी चाहिए। तुम अगर तर्के जहां करके इसको सर करना चाहते हो तो तुम्हें पहले अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। मैंने उसे कहा कि मेरे दिल के अंदर लात व मनात बसे हुए हैं। उसने कहा कि पहले इस बुतकदे को तहस नहस करना पड़ेगा। मेरा तख़य्युल आसमान के नज़ारे में महू रहा है। कभी वो चांद के शानों पर सवार रहा, कभी कहकशां की आगोश में रहा। ये मत समझो कि सिर्फ यही ज़मीं ही हमारा नशीमन है, कि हर सितारा हमारा जहां है या रह चुका है। हकीर सी चोटी की आग पर भी हजार ऐसे नुक्ते आश्कार हैं जो अभी हमारी आग से ओझल। ज़मीन अपनी पुष्प पर अलवन और बेस्तू जैसे बुलंद पहाड़ खुशी से उठाकर रखती है, मगर हमारी ये ज़रा सी खाक भी इसे अपने शानों पर गिरा गुजरती है।
लाले के खून भरे प्याले के दाग देखकर ही मैं इस नुक्ते पर पहुंचा हूं कि ये उखड़ी हुई सांस वाला भी कभी आशिक की तरह साहिब फुगा रह चुका है। नगमों ने मुझ पर क़यामत ढा दी मगर किसी को खबर न हुई। महफिल के सामने आवाज़ के ज़ेरो बम और मुकाम राह के सिवा कुछ नहीं। मेरी सरिश्त में इश्क को फ़िक्र बुलंद के साथ मिला दिया गया है। मैं हमेशा नातमाम ही रहूँगा, चांद की तरह नहीं कि कभी कामिल कभी नातमाम। आहो फ़ग़ा को गवारा कर लो कि इश्क जब तक आहो फ़ग़ा में मशगूल रहता है उसे अपने जुनू से हकीकी आगही नहीं हो पाती। शोला हो जाओ और अपने सामने आए हर खाशाक को फूंक डालो, क्योंकि इसके बग़ैर खाकियों को ज़िंदगी में दाखिले की राह नहीं मिल सकती। तुम नर शाही हो, पालतू परिंदों की सोबत ना रखो। उठो और अपने बालों पर फैलाओ, तुम्हारी परवाज़ नीची नहीं है। शबिस्तान वजूद में शायर एक जुगनू की तरह है, कभी इसके परों में आबोताब होती है कभी नहीं। इकबाल ने अपनी गज़ल में खुदी के आवाल खोल कर बता दिए हैं। ये नौ आमूज काफिर अभी बुतखाने के आइन से वाकिफ़ नहीं। मेरे मैकदी की शराब जमशेद की यादगार नहीं है। मैंने तो अपना जिगर अजम के शीशे में निचोड़ दिया है। आदम अपने वजूद की तलाश में मौज की तरह तड़पता है मगर अभी कमर तक अदम ही में गिरफ्तार है। आओ कि हम इब्राहीम खलीलुल्लाह की तरह इस तिलिस्म को तोड़ दें कि हमने तुम्हारे सिवा इस बुतखाने में हर तरफ से बुत ही देखे हैं। अगर तुम इस कायनात की तह में ना जा सके तो फिर निगाह को महज इसे देखने के लिए इस्तेमाल करना जुल्म है। हमारी लग़्ज़िशों में भी एक लिज्जत है। मैं खुश हूँ कि हमारी मंजिल दूर है और रास्ता पेचीदा है। वो तगाफुल जिसने मुझे महबूब को देखने का मौका अता किया वो है तो तगाफुल मगर इल्तिफ़ात मुसलसल से भी बेहतर है। अगरचे मैं बुतखाने में परवान चढ़ा हूँ मगर मेरे लबों से वही बातें टपकती हैं जो हरम के दिल में हैं। मैं लालाए सहरा हूँ, मुझे ख़याबां से दूर दश्त व कोसार व बयाबा में ले जाओ। लोमड़ी सी मक्कारी सीख कर मैं खुद अपनी असल से दूर हो चुका हूँ। चारा गरो मुझे नेस्ता की आगोश में पहुँचा दो। मेरे सीने में एक हर्फ पोशीदा था जिसे मैंने गुम कर दिया। अगरचे मैं बहुत उम्र रसीदा हूँ मगर फिर भी मुझे एक हक आगा मुल्ला के पास ले चलो। अगरचे मैं एक साज़े खामोश हूँ मगर फिर भी अपने अंदर एक नवाए दिगर भी रखता हूँ। मुझे किसी ऐसे शख्स के पास ले चलो जो मेरे सांस पर से पर्दा उठा दे। मेरी रात में इस पुराने दाग का आफताब ही मेरे लिए काफ़ी है, लिहाजा ये चराग जो फानूस के अंदर है इसे मेरे शबिस्तान से दूर ले जाओ। मैं जिसने ग़ुलामों को बादशाही के राजों से आगाह किया, मैं कसूरवार हूँ, मुझे सुल्तान के आगे ले जाओ। मैं नई बात करता हूँ मगर कोई इसकी तह को नहीं पहुँच पाता। आह, ये जलवाए खूं हो गया और कोई निगाह भी इसे पाने को ना पहुँची। पत्थर बन जाओ और इस कारगाए शीशा गरी में से गुजर जाओ। अफसोस उस पत्थर पर जो बुत बनकर जामिद हो गया और सुराई तक ना पहुंच सका कि उसे तोड़ ही सकता। कोहना रिवायत को तोड़ डालो और फिर तामीर की तरफ कदम बढ़ाओ। जो भी कोई महज ला में फंस जाता है वो इल्ला तक नहीं पहुंच पाता। महज ला में ही ना उलझ जाके फिर इल्ला तक ना पहुंच पाए। क्या ही खुशनसीब है वो छोटी सी नदी
कि जो अपने ज़ौक़ खुदी की वजह से खाक के अंदर चली गई और दरिया तक ना पहुंची। मूसा कलीमुल्लाह से सबक सीखो, ना के फरंग से। जिन्होंने बहर का सीना चीर डाला मगर तूरे सीना तक ना पहुंच सके। इश्क ने हमारे ही दिल से तड़पने के ये अंदाज सीखे हैं। हमारा ही शरर एक जश्न में परवाने तक पहुंच गया। आशिक वो नहीं जो हर वक्त आहों फुगों में मसरूफ रहे। आशिक तो वो है जो दो जहानों को अपनी हथेली पर उठा कर रखे। आशिक वो है जो अपनी दुनिया खुद तामीर करता है। वो ऐसे जहां पर कनात नहीं करता जो महदूद हो। अहले फरंग के दानाओं को दिल बेदार तो नहीं मिला, मगर बस इतना कि देखने वाली आंख मिल गई है। वहां इश्क नापैद है और अक्ल उसे सांप की तरह डस रही है। हालांकि उसके सोने के प्याले में शराब हर वक्त लाल रवां की सूरत मौजूद रहती है। मेरी शराब की तलछट ही को गनीमत जानकर पी ले कि अब मैं कदे में ऐसा पीरे मर्द कोई नहीं रहा जो जवां और तुंद शराब रखता हो। इस चमन में परिंदों का दिल लम्हे लम्हे तब्दील होता है। फूल की शाख पर वो और तरह चहचहाते हैं और आशियाने में और तरह। जरा अपनी तरफ देखो, दुनिया की शिकायत क्या करते हो। अगर तुम्हारी निगाह बदल जाए तो दुनिया भी बदल जाएगी। अगर तुम्हारी आँख खूब गौर से देख सके तो तुम देखो कि मैखाने का अंदाज और साकी का तरीका हर लहजे बदल रहा है। अमीर काफिला को मेरी दुआ पहुंचा दें और फिर कहें कि अगरचे रास्ता तो वही है मगर कारवा अब के और है। हम खुदा से गुम हो गए हैं और वो हमारी जुस्तजू में है। हमारी तरह वो भी इश्क में मुब्तला और आरजू में गिरफ्तार हैं। कभी लाले की पंखड़ियों पर अपना पैगाम लिखकर भेजते हैं, कभी परिंदों के सीने में उतरकर उनका गीत के साथ हम तक पहुंचते हैं। वो नरगिस की आग में बैठे हैं ताकि हमारे हुस्न का नज़ारा करें और जभी तो नरगिस की आग हमसे गुफ्तगू करती है। हमारे फराख में उन्होंने सुबह जो आह भरी थी वो अंदर बाहर ऊपर नीचे हर तरफ फैली हुई है। इंसान के दीदार के लिए ही यह सारा हंगामा पैदा किया गया है और रंगो बू का तमाशा तो महज सजावट है। जर्रे जर्रे में समाया हुआ मगर फिर भी हमसे नावाकिफ, चांद की तरह वाजे हर महल और महल्ले में मौजूद। हमारी मिट्टी में जो जिंदगी का मोती गुम हुआ है वो हम हैं या वो है। मालिक ने मजदूर के लहू से लाल बनाया है। जागीरदारों के जुल्म से किसानों की खेतियां बर्बाद हो गई हैं। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। मौलवी साहब ने तस्बीह के धागे से मुसलमानों को अपने कब्जे में बांध रखा है और सादा दिल हिंदुओं पर बरहमन ने जुन्नार का फंदा लगाया है। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। हुक्मरान वो खिलाड़ी हैं जो मकर में पूरे हैं। अवाम के बदन से रूह निकाल कर उन्हें दोबारा सुला देते हैं। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। वाइज मियाँ मस्जिद में बैठे हैं और उनका लड़का मदरसे में। उन्हें बुढ़ापे में बचपना सूझा है और यह बेचारा बचपन में बूढ़ा हुआ जा रहा है। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। ए मुसलमानों, इल्म व हुनर के पैदा किए हुए फितनों से पनाह मांगो। शैतान हर कदम पर मिलता है और खुदा की तलाश मुश्किल हो गई है। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। झूठ की हिम्मत देखो
कि सच को शिकार करने घात में बैठा है। चमगादड़ ने अंधेपन में सूरज पे शबखून मारा है। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। गिरजे में मरियम के बेटे को सलेब पे लटका दिया गया है। मुस्तफ़ा को अपनी किताब के साथ काबे से हिजरत करनी पड़ी है। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। मैंने नए ज़माने के जाम में वो जहर देखा है कि जिससे सांप लोट पोट हो रहे हैं। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। कभी कभी वो कमज़ोरों को भी शेर की ताकत दे देते हैं। देखो शायद बुलबुले के फानूस से शोले भी निकल आए। इनकलाब इनकलाब ए इनकलाब। अगरचे मैं जानता हूँ कि एक रोज़ वो बेनकाब निकलेगा और मैं उसका दीदार कर सकूँगा, मगर ये गुमा ना करो कि इससे मेरी जान इस पेचोताब और इस तराब से निकल जाएगी। बस एक ज़र्ब चाहिए कि सोई हुई जान खाक में से उठकर खड़ी हो जाए, कि नाले मिज़राब के तार को छेड़े बगैर भला कब बुलंद होता है। अपनी अंगूर की बेल को नीम शब के आंसुओं से सैराब करो ताकि उसके अंदर से आफताब की शुआ बरामद हो। तुम एक हकीर जर्रा हो, मुझे डर है कि कहीं नापैद ही ना हो जाओ। अपनी हस्ती को पुख्ता करो ताकि इसमें से आफताब बरामद हो सके। खाक से सिर्फ नज़र करो और अपने आप को महज पैकरे खाकी ना समझो। अगर तुम अपना सीना चाक करो तो इसमें से महताब बरामद होगा। अगर उन्होंने तुम पर अपने हरम का दरवाज़ा बंद कर लिया है तो क्या हुआ? तुम उनके आस्ताने पर अपना सर पटको ताकि वो कीमती लाल बरामद हो सके। ज़माने के सर्दो गरम से खंदा पेशानी के साथ गुजर जाओ। गुलशन हो या कफस हो या जाल या आशियाना, सबसे गुजर जाओ। माना कि तुम यहाँ अजनबी हो और राह नहीं पहचानते, मगर फिर भी दोस्त के कूचे से ऐसे गुजरो कि जैसे तुम उसे जानते हो। अपनी हर सांस के साथ दुनिया को नई तब्दीली से रोशनास कर दो। इस कदीम काररवां सराय से वक्त की तरह गुजर जाओ। अगर जिब्राइल व हूर भी तुम्हें काबू में करना चाहें तो तुम उनके दिल पर अपने गशवाए गमज़ा गिराओ और दिलबरों की तरह गुजर जाओ। जिंदगी अपने सेब में मोती तख्लीक करने का नाम है। शोले के दिल में उतर जाना और फिर भी ना पिघलना ही जिंदगी है। इश्क ये है कि इस गुंबदे बेदर में से बाहर निकल जाएं और फलक के ताक से चांद की सुराही को उतार लाएं। सल्तनत दिलो दीन की नकदी लुटाकर हासिल होती है। ये एक ही दांव में दुनिया फतह कर लेते हैं मगर जान लुटा देते हैं। हिकमत और फलसफा हिम्मत वालों को ही ज़ेबा है कि ये अपने तख़य्युल की तलवार को दो जहानों के खिलाफ आजमाने का नाम है। जिंदा दिलों का मज़हब महज टूटा बिखरा ख्वाब नहीं है, बल्कि इसी खाक से एक नया जहां पैदा करना है। मैंने इस बगैर दरवाजे के गुंबद से बाहर निकलने का रास्ता पाया है, क्योंकि आहे सैरगाई ख्याल से भी आगे चली जाती है। ए शाही, तूने चमन ही में आशियाना बना लिया है। मुझे डर है कि इसकी आबो हवा तेरे परों की परवास को कम न कर दे। तुम मामूली गुबार हो गए हो। इस जगह इत्मीनान और सुकून से ज़िंदगी ना गुजारो और राह में ना बैठ जाओ, बल्कि सुबह की हवा के साथ मलगम हो जाओ। जुए कहकशा से भी गुजर जाओ और नीलगू आसमान से भी गुजर जाओ। मंजिल दिल की मौत है, चाहे वो मंजिल चांद ही क्यों ना हो।
अगर इस बेनियाज बरके तजल्ली से इसका सीना खाली हो गया है तो मेरी नज़र में कोहे तूर की हैसियत घास की पत्ती के बराबर भी नहीं है। हमसे ना पूछो कि किस तरह आदाब महफिल का ख्याल रखते हुए जल जाते हैं हम, जो महबूब की एक सरसरी निगाह के मारे हुए हैं। मेरे बाद लोग मेरे शेर को पढ़ेंगे, उसकी हकीकत को समझेंगे और कहेंगे कि महज एक खुद आगाह शख्स ने पूरे जहां को बदल डाला। मैं गुनाहगार हूँ मगर गयूर हूँ, बग़ैर मेहनत के उजरत पसंद नहीं करूँगा। मैं इस बात पर गमज़दा हूँ कि मेरे गुनाह को शैतान की तकदीर से वाबस्ता कर दिया गया है। इश्क व मस्ती के फैज़ से मैंने अपने तख़य्युल को उस मकाम पर पहुँचा दिया है कि मैं महर आलमताब की आग को सुरमे से गिरफ्तार कर लेता हूँ। मैं सुबह अज़ल से ही मौज और गर्दाब पैदा करने वाला हूँ। अगर समंदर पुरसुकून हो जाए तो मैं तूफ़ान से मदद लेकर उसे फिर से तलातुम खेज कर देता हूँ। मैं इस दुनिया को पहले भी सैकड़ों बार आतिश ज़ेरपा कर चुका हूँ। मेरे नग़मे सुकून और सलामती को ख़त्म कर देते हैं। मैंने गर्दन में जन्नार डालकर बुतों के आगे इसलिए रक़्स किया ताकि इस शहर का शेख मुझ पर फतवे लगा कर अल्लाह वाला बन जाए। कभी ये मुझसे भागते हैं और कभी मुझसे आ मिलते हैं। ये नहीं जानते कि मैं सहरा में शिकारी हूँ या शिकार हूँ। सोच से खाली दिल को हक आगाए मर्द की सोबत से भी कुछ नसीब नहीं होता। तुम तपते हुए तांबे जैसा दिल लाओ ताकि मेरी अक्सीर तुम पर असर डाले। दुनिया अंधी है और दिल के आईने से गाफिल पड़ी है, मगर वो आँख के जिसे बीनाई मिली है उसकी निगाह दिल पर ही रहती है। रात तारीक है और रास्ता पेचीदा है और राही बेयकीनी का शिकार हैं। काफिले के रहबर पर मुश्किलें ही मुश्किलें आ पड़ी हैं। दिल बरों की बात इतने सारे महमिल बांधने वालों में जा पड़ी है और इसमें इतने इशारे पोशीदा हैं कि बद मामला रकीब भी मस्त है, आशिक भी मस्त है और कासिद भी मस्त है। ये मोमिनों का सा यकीन रखता है और काफिरों का सा गुमान। मैं क्या करूं ए मुसलमानों कि मेरा वास्ता दिल से पड़ गया है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि खुद तूफ़ान ही नाखुदाई का काम कर जाता है कि मौजों की तुग़यानी से मेरी किश्ती खुद साहिल पर आ पड़ी है। मैं नहीं जानता कि दरिया की मौजों को ये देखने वाली आँख आखिर किसने अता की है कि यह मोती तो अपने सीने में रखती है और पत्थर साहिल पर फेंक देती है। मेरा सोज़े दुरूं मेरी सरज़मीन वतन का हिस्सा ना बन सका। अफसोस कि मैंने बहुत इलाज करने की कोशिश की मगर इस खाके सहरा पे सब कुछ बेअसर रहा। अगर तुम अपने दिल के अंदर कोई नया जहां रखते हो तो इसे बहाल लाओ कि फरंग अपने ज़ख्मों से निडाल होकर अब गिरने ही वाला है। तुम इस जहां में कोई ऐसा दोस्त ना पाओगे कि जो दिल नवाजी के अंदाज जानता हो। लिहाजा अपने आप में गुम हो जाओ और अपने इश्क की आबरू की हिफाजत करो। मुझे इस दुनिया की तख्लीक करने वाले से इस बात का दुख है कि अपने ज़ौक़ खुद नुमाई के बावजूद उसने हमसे अपनी खुदाई के तरीके पोशीदा रखे। ये नाजुक मायने अय्यास के अलावा यहाँ कौन जान सकता है कि गज़नवी की महर मोहब्बत ग़ुलामी का दर्द और भी बढ़ा देती है। मैं इस इल्म व फरासत को घास की पत्ती के बराबर भी नहीं समझता कि जो मर्द गाजी को तेग व सपर से बेगाना कर दे। तो जिस दाम पर भी ये सामान खरीद ले सूनमंद ही है, चाहे बाजुए हैदरी को राजी के इल्म व फ़लसफ़े के बदले ही क्यों ना लेना पड़े। अगर तुम खून का एक कतरा और मुट्ठी भर पर रखते हो तो आओ मैं तुम्हें शहबाजी के अंदाज सिखा दूं। अगर तुम इसे महज एक
फूक की कारफरमाई समझते हो तो बेहद नादानी करते हो कि नए नवाजी के लिए तो सीने के अंदर तलवार जैसा दम रखना पड़ता है। जो इल्म तुम सीखते हो वो निगाह का मुश्ताक नहीं है, ये राह का दरमानदा राही है, आवारा फिरने वालों में से नहीं है। आदम के जिसका दिल दो जहानों के नक्श उभारता है, ये आहों की लज्जत से ही वजूद रखता है और आह के बगैर इसका कोई वजूद नहीं। हरचंद कि इसका इश्क भी उसे हरदम सफ़र पे आमादा रखता है, मगर चांद के सीने में वो दाग नहीं जो जिगर फूक डाले। मैं तो महबूब के चेहरे से ज़रा भी नज़र नहीं हटाना, मगर इस मस्त गाफिल को एक निगाह की भी तौफीक नहीं। इकबाल ने कबा भी पहनी और दुनिया के कामों में भी मसरूफ़ रहा। समझ ले दरवेशी का मतलब महज दरवेशी टोपी पहनना और गडरी में रहना ही नहीं है।